एक बार की बात है, एक बंदर जंगल में घूम रहा था। उसे एक पेड़ पर लटकता हुआ पका हुआ केला दिखा। बंदर खुश हो गया और सोचने लगा, अरे वाह, कितना स्वादिष्ट केला है। जैसे ही उसने केला तोड़ने की कोशिश की, उसका हाथ फिसल गया और वो नीचे गिर पड़ा। लेकिन बंदर ने हार नहीं मानी। उसने दोबारा कोशिश की और इस बार वो केला तोड़ने में सफल हो गया। केला खाते हुए बंदर बोला, मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है। सीख, प्रयास करते रहो, सफलता जरूर मिलेगी। अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और अपनी राय कमेंट में जरूर दीजिए।